Hello students, good morning to all. Today I will explain heart sound. Student, the rhythmic heart sound क्या होती है देखिए. The rhythmic closing and opening of valve cause the sound of heartbeat during the cardiac cycle. कार्डियक साइकिल के दौरान हार्ट बीट की जो साउंड है वो वाल्व के ओपनिंग और क्लोजिंग जब होती है, ओपनिंग और क्लोजिंग वाल्व की रिदमिक जब होगी तब हार्ट बीट के दौरान एक साउंड प्रोड्यूस होती है कार्डियक ड्यूरिंग द कार्डियक साइकिल. दिस इज कॉल्ड द हार्ट साउंड. अगेन आई एम टेलिंग स्टूडेंट, जब एक कार्डियक साइकिल में स्ट्रेंट वाल्व ओपनिंग और क्लोजिंग करते हैं तो उस समय एक साउंड हार्ट बीट के दौरान प्रोड्यूस होती है. दिस इज कॉल्ड द हार्ट साउंड. अब ये साउंड स्टूडेंट टू टाइप की प्रोड्यूस होती है. फर्स्ट है लव साउंड, सेकेंड है डब साउंड. अब क्वेश्चन है कि व्हाट इज लव साउंड एंड डब साउंड, क्या डिफरेंसेस हैं. तो लव साउंड को फर्स्ट हार्ट साउंड कहते हैं और डब साउंड को सेकेंड हार्ट साउंड कहते हैं. ये लव साउंड जो है सिस्टोलिक साउंड कहलाती है और डब साउंड जो है डायस्टोलिक साउंड कहलाती है. स्टूडेंट, इसे M1 T1 साउंड भी कहते हैं, इसे A2 P2 साउंड कहते हैं. स्टूडेंट, दिस साउंड एसोसिएटेड विद क्लोजर ऑफ ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वाल्व. स्टूडेंट, जब ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व दोनों क्लोजेस होते हैं, क्लोज कब होंगे स्टूडेंट, जब आरिकल अपना ब्लड जो है वेंट्रिकल में पंप कर देगा या कह सकते हैं पुअर कर देगा. इसके बाद स्टूडेंट एट्रियम सिस्टॉल के बाद जब वेंट्रिकल सिस्टॉल शुरू होता है तो वेंट्रिकल सिस्टॉल के स्टार्टिंग में ही वाल्व क्लोज होते हैं और वाल्व जब क्लोज होंगे बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वाल्व तभी स्टूडेंट ये साउंड प्रोड्यूस होगी. तो बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वाल्व के क्लोजर के समय जो साउंड प्रोड्यूस होती है दिस इज कॉल्ड द स्टूडेंट लव साउंड. नेक्स्ट है डब साउंड. इट इज closer to the semi-lunar valve. स्टूडेंट, जब सेमी ल्यूनर वाल्व का क्लोजर होता है, सेमी ल्यूनर वाल्व जो होते हैं वो स्टूडेंट आपने देखे होंगे हार्ट में. सेमी ल्यूनर वाल्व जो होते हैं वेंट्रिकल से जब ऑर्टा में ब्लड जाता है तो वहाँ पे ऑर्टा और जो वेंट्रिकल है उनके माउथ पे क्या होता है, वो जहाँ पे ओपनिंग होती है ऑर्टा की वहीं पे वाल्व होता है तो उसे सेमील्यूनर वाल्व कहते हैं. और जो पल्मोनरी आर्टरी होती है स्टूडेंट और राइट वेंट्रिकल, इनके भी बीच में क्या होता है वाल्व होता है, उसी को सेमील्यूनर वाल्व कहा जाता है. जब सेमील्यूनर वाल्व की क्लोजिंग होती है तब डब साउंड प्रोड्यूस होता है. और ये डब साउंड जब प्रोड्यूस होती है जब वेंट्रिकल जॉइंट डायस्टॉल स्टार्ट हो जाता है तब ये प्रोड्यूस होता है. नाउ स्टूडेंट, इट इज अ लाउडेबल साउंड, लो पिच साउंड, डल एंड प्रोलॉन्ग साउंड. स्टूडेंट, ये थोड़ी लाउड होती है, लो पिच वाली होती है और लंबे समय तक ये साउंड प्रोड्यूस रहती है. ये शॉर्ट है, हाई पिच वाली और सॉफ्ट एंड शार्प साउंड होती है. ओके स्टूडेंट, नेक्स्ट है इसकी जो ड्यूरेशन है लगभग वो 0.16 से लेकर 0.19 सेकेंड तक रहती है और इसकी ड्यूरेशन 0.10 सेकेंड तक रहती है. तो स्टूडेंट, इन दिस वे यू कैन अंडरस्टैंड द हार्ट साउंड.